आओ आओ बच्चों आओ, ट्रैक्टर जेसीबी ट्रक और भी बढ़िया बढ़िया खिलौने ले जाओ। उत्तरी इतने सारे खिलौने, जेसीबी ट्रक ट्रैक्टर बहुत सारे खिलौने हैं, लेकिन मेरे पास तो ये नकली नोट है। क्या करूं? आइडिया। भैया ये सारे खिलौने कितने के दिए? लगता है भगवान ने मेरी सुन ली। ये सारे खिलौने सिर्फ 10,000 के हैं। एक काम करो, सब दे दो। ये लो पैसे दो। ये लो अपने पैसे पकड़ो। अरे वाह 100 की गड्डी, ये तो 10,000 रुपए है। मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा। गिन लो तो। अरे ये क्या है? ये तो नकली नोट है, मेरे को पागल बना गया। अरे रुक।